दोस्तों ये कोमेट का हीटर है और ये हीटर किस प्रकार काम करता है। और ये हॉट प्लेट हीटर है। इसमें जो ये कॉइल दिख रही हैं आपको, ये कॉइल है। और ये जो हीटर है बहुत अच्छा से वर्क करता है और ये स्टील का बना हुआ हीटर है। वेट के हिसाब से देखी जाए तो वेट भी अच्छा है इसके अंदर। और ये 2000 वाट का हीटर है दोस्तों, आप देख पा रहे होंगे शायद। नहीं, ये देखो 2000 वाट लिखा हुआ है इसमें, 2000 वाट। अब क्या है, ये हीटर जो है बहुत बेस्ट क्वालिटी का है। अब हीटर को इसको इस्तेमाल कैसे करते हैं, किस प्रकार इस पर नॉन स्टिक लगा सकते हैं, कोई भी बर्तन लगा सकते हैं नॉन स्टिक। तो आप इस हीटर का इस्तेमाल नॉर्मली घरेलू ज़िंदगी में कैसे करते हैं। और ये मेरे ओपिनियन के हिसाब से बेस्ट हीटर है। इसमें कॉइल वॉइल फूकने का डर नहीं रहता है और वो अच्छे से वर्क करता है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम ब्रजेश और आप देख रहे हैं ग्लांसिंग इंडिया चैनल। यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। सब्सक्राइब करते समय दोस्तों बेल आइकन को जरूर दबाइएगा। अब बात करते हैं दोस्तों इसके हीटर के बारे में। तो हीटर ये सबसे पहले इसका ये प्लेट लगा हुआ है, हॉट प्लेट है। इसके अंदर नीचे कटोरी टाइप की शेप में दी गया है, ये देखिए, देख पा रहे हो शायद डीपली। तो ये कटोरी शेप में है। इसके अंदर जो भी आपका ऐसे मान लीजिए मिल्क है, वाटर है या कोई सब्जी है, तो यदि उफनती है तो इससे बाहर निकल जाएगी। ये कट लगा हुआ है साइड में। अब इधर की साइड की व्यू की बात करते हैं तो इसमें एयर बाहर निकलने के लिए छेद हैं बहुत सारे। पीछे की साइड में भी बहुत सारे छेद हैं, इधर की साइड में भी शायद बहुत सारे छेद हैं। और ये जो चीज़ है ये है इसका केबल, काफ़ी हैवी और प्रीमियम केबल लग रहा है। काफ़ी मतलब 1-1.5 मीटर का केबल है। और ये है इसका दोस्तों बटन जो 3 स्टेज में काम करता है, 1 2 3। अब क्या है दोस्तों, इसे इस्तेमाल कैसे करने हैं। आप नॉर्मल घर में कुकर है, गैस है, कढ़ाई है, मतलब कुछ भी आप इस पर ऐसे गैस की तरह इस्तेमाल ही कर सकते हैं। ये गैस की तरह वर्क करता है। इस हीटर को इस्तेमाल करते समय थोड़ी सावधानियां बरतें और थोड़ी सी आप प्रिकॉशन बरतें। जैसे कि आप इस पर जब भी आप कोई चीज़ इस्तेमाल कर रहे हैं, रख रहे हैं, तो आप नंगे पैर ना रखें जिससे आपको शॉक लगने का डर रहे। और थोड़ी सी इसको ये ध्यान में रख के चलाएं कि कोई चीज़ से बाहर ना हो, जिससे प्लेट पे गिरे, प्लेट आपकी बेकार हो। इसमें 3 स्टेज दी गई हैं, 2000 वाट का है। तीसरी जो स्टेज है, ये सारी कॉइल जब जलती हैं तब 2000 वाट लाइट कंज्यूम करता है। उसके बाद ये जब ये वाली जब भूस जाती है, ये वाली जलती है, बीच वाली ये वाली 2, ये इतनी, तब ये 1500 वाट कंज्यूम करता है। और ये जब ये आप फर्स्ट स्टेज पर कर देते हो तो ये बहुत स्लो हो जाता है और कम में जलता है। अब क्या है, इस हीटर को वैसे विशेष तौर से घर में कोई भी व्यक्ति इस्तेमाल कर सकता है। इसके लिए एक पावर बोर्ड चाहिए होगा। मैं आपको इस्तेमाल करके दिखा देता हूँ, इसे जला के दिखा देता हूँ कि इसे इस्तेमाल करना किस प्रकार है। अब दोस्तों मैं इसके लिए दिखा देता हूँ आपको। ये है इसका पावर बोर्ड जो मैं स्पेशली बनवाया था। और ये है इसका प्लग। अब प्लग में हम इसे पावर बोर्ड में एग्जैक्ट कर देते हैं। अब ये पावर बोर्ड लग चुका है। अब इसे हम ऑन कर देते हैं। अब यहाँ से यदि लाइट यदि आ रही होगी तो ये चल जाएगा। अब देखिए ये 0 पे है। अब ये तीसरी स्टेज पर चल गया है। अब ये देखना कुछ ही देर में दोस्तों बहुत तेज़ी से ये जलने लगता है। तो ये हीटर विशेष तौर से अच्छा वर्क करता है। इसे आप घरेलू चीज़ में इस्तेमाल में ले सकते हैं, घरेलू उपयोग में ले सकते हैं।
इसके साथ साथ अच्छा वर्क करने के साथ साथ ये मेरे ओपिनियन के हिसाब से ये वर्क अच्छा करता है। दोस्तों मुझे लग रहा है लाइट नहीं आई हुई है तो ये नहीं चलेगा मुझे लग रहा है अभी। कभी कभी आप इस ऐसे हीटर का इस्तेमाल करने में कोई दिक्कत नहीं है, सेफ्टी भी रहती है। जब आपके यहाँ गैस ख़त्म हो जाती है तो आप इससे इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी प्रकार दोस्तों और भी मैं आपको सामने पर्सनल वीडियोस लाता रहूँगा और दिखाता रहूँगा मैं आपको। अभी मुझे लग रहा है लाइट आई नहीं है, नहीं अब तक तो ये कंज्यूम हो जाता। और देखते हैं दोस्तों और नई नई वीडियोस में आपको मैं दिखाता रहूँगा हीटर के बारे में दिखाया। ये पर्सनल प्रोडक्ट हैं, घरेलू प्रोडक्ट हैं, इसे आप कैसे भी प्रकार इस्तेमाल कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों। यदि आप इस चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। सब्सक्राइब करते समय दोस्तों बेल आइकन को जरूर दबाइएगा। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम। नया अनाज लेकर उसको अर्पित करें और हाथ जोड़ करके प्रार्थना करें कि अन्नपूर्णा माता की कृपा आपके परिवार पर बनी रहे, आपके परिवार में कभी भी